हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल राइडर नीलेश। तो दोस्तों मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया हूं एक नए शॉर्ट्स वीडियो के साथ। तो दोस्तों ये रहा अपना RS 200। तो दोस्तों मैं आज आप लोगों को सुनाऊंगा, इसका एग्जॉस्ट बोले तो निकाल चुका हूं, अब इसका साउंड मैं आप लोगों को सुनाऊंगा। तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों अब हम बाइक को स्टार्ट कर रहे हैं, आप लोग आवाज़ सुन लीजिए सबसे पहले।